बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्त, कैसे हैं? खैरियत से हैं? एक नई वीडियो आप दोस्तों के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का मतलब दोस्तों ये होता है कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है और वहाँ पे बेल लगी होती है नोटिफिकेशन की, उसको आपने ऑन करना है ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको मिल सके। तो दोस्तों ये हमने एक सीडी का इंजन खोला हुआ है। इसका जो है ना राड क्रैंक से बोलते हैं, क्रैंक, ये राड हमने इसका मरम्मत करवाना था। मरम्मत करवाने के बजाय नया राड डाल दिया हमने। चाइना का राड मिलता है 450 से 500 रुपये तक राड मिलता है, उसको लेकर डलवा देना है। ये 7 गियर बक्सा है, ये चौथे गियर की गिरारी है और नीचे तीसरे गियर की गिरारी है। ये हमने इसको जो है ना राड क्रैंक फिट किस तरह से करनी है, ये इसके ऊपर क्रैंक आ जाती है। इसको किस तरह से फिट करना है, इसके ऊपर मेन पीस आता है, ये मेन पीस है। उसके बाद दरमियान का पीस इसके ऊपर आता है और राड, ये हमने राड इसका नया डलवाया है। ये देखें, ये राड हमने इसका नया डलवाया है। इसके नीचे है ऑयल पंप की ये गिरारी है, ये ऑयल पंप की गिरारी है। इसको भी हमने चेंज कर लेना है अगर चेंज करने के काबिल हो। इसके साथ साथ हमने जो है ना तीसरे गियर की गिरारियाँ भी चेक कर लेनी है ताकि गिरारी में कोई मसला ना हो। ये हमने निकाल लिया ये गिरारी के ऊपर, ये देखें, ये अब तीसरे गियर की गिरारियाँ हैं। ये वाशल हमने निकाल ली है। इसके ऊपर एक वाशल आती है, ये इसके साथ भी एक, इसके ऊपर भी एक वाशल होती है। ये वाशल भी हमने निकाल ली है। ये तीसरे गियर की गिरारी है, ये नज़र आ रही होगी, बिल्कुल क्लियर है। इसको गिरारी को लाजमी चेक कर लेना है कि गिरारी कहीं इसकी कटी हुई तो नहीं है। अगर कटी हुई गिरारी बिल्कुल ठीक पड़ी है, हम इसके ऊपर जो है ना इसको अपनी जगह पर इसको लगा देंगे। किस तरह से ये लगाई थी हमने गिरारियाँ, ये देखें नीचे एक वाशल पड़ी थी इसके ऊपर, ये वाशल हमने रख दी है इसकी। ये गिरारी आ गई है, ये देखें, इसके ऊपर भी एक वाशल थी, ये हमने वाशल लगा दी है। वाशलों का हमने ख्याल रखना है, कहीं वाशलें गायब होगी तो गियर का मसला बनता है। ये वाशल है, ये इसके ऊपर ये वाशल भी हमने लगा दी है। तो ये मोटरसाइकिल का मेन पीस, इसकी एक किक शाफ्ट लगाने वाली रहती है, वो हम किक शाफ्ट इसमें लगाएंगे। ये देखें, ये किक शाफ्ट है, किक शाफ्ट इस जगह पे आ जाती है। ये किक शाफ्ट अपनी जगह पर हमने लगा दी है इसको। ये किक शाफ्ट इसमें लग गई है। ये अब मुकम्मल तौर पे इसका थोड़ा सा पीस टूटा हुआ है, तो इसको थोड़े से टापे में आएगी तो ये सेट हो जाएगी। ये किक शाफ्ट है। अब ये मुकम्मल एक हिस्सा जो है मेन पीस इसका जो है ना मुकम्मल तौर पर फिट हो गया। इसके ऊपर हमने जैन रखना है और जैन रख कर हमने टापा लगा देना है। अगर किसी दोस्त को कोई समझ ना आए तो वो कमेंट करके हमसे पूछ सकता है कि क्या है। इसमें सिर्फ 3 चीज़ें होती हैं। एक ये क्रैंक होती है इसमें मेन पीस में, काउंटर शाफ्ट होती है, एक गियर शाफ्ट होती है, दूसरा ड्रम होता है और दूसरा किक शाफ्ट होती है। इसके ऊपर अब हमने यही मोटरसाइकिल के दरमियान के हिस्से में इंजन में यही कुछ होता है और इसके ऊपर जब हम लगाएंगे पीस लगाकर हमने जैन लगा देना है। बहुत शुक्रिया तमाम दोस्तों का वीडियो देखने का।